हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल हेल्दी कुकिंग। आई एम रेशमा। आज हम बनाएंगे भरवा बैंगन। भरवा बैंगन राइस, रोटी, चपाती, नान किसी के भी साथ खा सकते हैं। तो भरवा बैंगन बनाना शुरू करते हैं। भरवा बैंगन बनाने के लिए हमें चाहिए बैंगन, 3 टेबलस्पून ऑयल, रोस्टेड क्रस्ट पीनट, रोस्टेड क्रस्ट मूंगफली, रोस्टेड क्रस्ट तिल, सेसमी सीड, कोकोनट पाउडर, बेसन, ग्राम फ्लावर, शुगर, चीनी, राई एंड जीरा, सॉल्ट, हल्दी पाउडर, रेड चिली पाउडर, कोरिएंडर पाउडर, धनिया पाउडर, क्रश्ड गार्लिक, लहसुन, क्रश्ड जिंजर, अदरक, धनिया पत्ता, लेमन जूस, करी लीव्स। सबसे पहले हम एक प्लेट के अंदर बैंगन के अंदर जो हम स्टफिंग करने वाले हैं वो मसाला बनाएंगे। तो उसके अंदर हम पीनट ले लेते हैं और ये जो हम मसाला बना रहे हो वो आप अगर आप बच जाए तो आप फ्रिज में भी उसे स्टोर कर सकते हो और दूसरी टाइम के लिए यूज़ कर सकते हो। तो सबसे पहले मैंने पीनट ले लिया, उसके अंदर हम तिल डाल देंगे, कोकोनट, बेसन 1 टेबलस्पून लिया हुआ है, हल्दी पाउडर अभी हम थोड़ी डालेंगे और थोड़ी सी तेल में डालेंगे, धनिया पाउडर, गार्लिक, लहसुन, जिंजर, सॉल्ट, नमक हम हमारे टेस्ट के अनुसार डालेंगे, रेड चिली पाउडर, वन टेबलस्पून शुगर है, वह ये ऑप्शनल है, और लेमन जूस और 1 टेबलस्पून ऑयल लेंगे, थोड़ा सा जस्ट हाफ टी स्पून, और सारी चीज़ों को हाथ से अच्छे से मिक्स करेंगे। हमने ये जो मसाला बनाया है वो टेस्ट में बहुत ही अच्छा लगता है और आप ये मसाला हम बैंगन में भी उसके अंदर स्टफिंग भी करेंगे और उससे ग्रेवी भी बनाएंगे। तो अब हम हाथ धो के बैंगन के अंदर स्टफिंग कर लेते हैं। मैंने बैंगन को धो के उसे ड्राई कर लिए हैं और उसे यहाँ से थोड़े से पत्ते निकाल दिए हैं और लंबी सी जो डंडी थी उसे भी काट लिया है। तो अब हम उसके बीच में चीरा लगाएंगे। हम पहले से बैंगन करेंगे तो हमें पानी में रखना पड़ेगा, नहीं तो अगर आपको क्योंकि काला पड़ जाता है वो बैंगन ब्लैक हो जाएगा। तो ऐसे हम उसे में 2 साइड चीरा लगा देंगे और उसके अंदर हम स्टफिंग करेंगे। तो पहले मैं सारे बैंगन में ऐसे बीच में कट लगा देती हूँ। तो हमने सारे बैंगन में कट लगा दिए हैं। तो अब हम स्टफिंग करेंगे। तो हम उसके अंदर स्टफिंग करते हैं। हमने थोड़ा सा उसके अंदर ऑयल लिया है और जो गार्लिक जिंजर की पेस्ट ली है उसकी वजह से वो अच्छे से उसके अंदर रहेगा, स्टफिंग बाहर नहीं निकलेगा। तो हम दबा के उसे अच्छे से स्टफिंग कर लेंगे। ये मसाला हम जब ऑयल में डालेंगे तभी भी वो बाहर नहीं निकलता है, अच्छे से उसके अंदर फिट रहता है। तो ऐसे हम सारे बैंगन में स्टफिंग कर लेंगे। ये मसाले में हमने सिंगदाना, कोकोनट और तिल का उपयोग किया है, उस वजह से हम ये सब्ज़ी में थोड़ा भी ऑयल डालेंगे तो अच्छे से ऑयल भी बाहर आएगा और टेस्ट में भी बहुत ही अच्छी लगती है ये सब्ज़ी। सारे बैंगन में मैंने स्टफिंग कर लिया है। तो अब जो मसाला बचा है उससे हम ग्रेवी बनाएंगे। तो अब हम पैन में तेल लेके सब्जी बनाना शुरू करते हैं। पैन गरम हो गई है तो उसके अंदर हम 3 टेबलस्पून ऑयल लेंगे। हमने टोटल 3 टेबलस्पून लिया था, उसमें से थोड़ा सा हमने स्टफिंग में डाल दिया। उसके अंदर हम राई और जीरा डालेंगे और उसे फुटने तक वेट करेंगे। राई जीरा फुटना शुरू हो गया है तो उसके अंदर हम करी लीव्स डाल देंगे और थोड़ी सी हल्दी डालेंगे।
और उसके अंदर हम बैंगन रख देंगे। बैंगन को हम 1 से 2 मिनट स्लो फ्लेम पे कुक करेंगे और फिर बाद में हम उसके अंदर मसाला डालेंगे। 2 मिनट हो गई है तो अब हम उसके अंदर मसाला डाल देंगे और पानी डालेंगे। मैंने 2 कप पानी डाल दिया है और उसे 10 मिनट के लिए हम लो और मीडियम के बीच में कुक करेंगे। बीच बीच में हम चम्मच को हिलाते रहेंगे, हमारे ग्रेवी नीचे चिपक ना जाए। हम हर 2-3 मिनट में उसे हिलाते रहेंगे, चम्मच को अंदर चलाते रहेंगे। ये सब्ज़ी बनने में टोटल 15 से 20 मिनट लगती है और बीच बीच में हमें चम्मच को चलाते रहना है। हमने जो पानी डाला है वो धीरे धीरे सारा सूख के ऑयल बाहर आ जाएगा और हमारी सब्ज़ी भी अच्छे से रेडी हो जाएगी। फ्रेंड्स, अब देख रहे हो कि सारा ऑयल सब्जी में से बाहर आ गया है और हमारी सब्जी भी ऑलमोस्ट पक के रेडी हो गई है। ये हमने जो मसाला बनाया है उसमें हम जो पीनट, तिल और कोकोनट डाला है उसकी वजह से आप थोड़ा भी ऑयल डालोगे वो पूरा बाहर आ जाता है और ये टेस्ट में तो बहुत ही अच्छी लगती है। ये सब्जी में से बहुत ही अच्छी स्मेल आ रही है और सारा ऑयल भी बाहर आ गया है और हमारी सब्जी भी बनके रेडी है। तो अब हम उसे सर्विंग प्लेट में निकाल देंगे। भरवा बैंगन बनके रेडी है, अब ज़रूर ट्राई करें। और हमने जो बैंगन के अंदर जो हमने स्टफिंग किया था वो अभी तक अंदर ही रहा हुआ है। बहुत ही अच्छी सब्जी बनी है, आप ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई है तो हिट द लाइक बटन, शेयर विथ योर फ्रेंड्स, डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब। थैंक्स फॉर वॉचिंग, सी यू नेक्स्ट।